बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अनार और आप देख रहे हैं बिस्मिल्लाह आर्टोज यूट्यूब चैनल। तो जी दोस्तों, बहुत से दोस्तों का कमेंट्स आ रहा था कि 150 सीसी लोडर एचके के जो रोकल हैं, जो रोकल नए रोकल फिट करने के बाद रोकलों में से फिर भी आवाज़ आती रहती है। जी दोस्तों, वो आवाज़ किस चीज़ की वजह से आती है और जो रोकल है वो बार बार क्यों ख़त्म हो जाते हैं, उसके बारे में आज आपको मुकम्मल डिटेल देने वाले हैं। तो जी दोस्तों, अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक करिएगा, मेरे आने वाली नई वीडियो पहुँच सके। तो जी दोस्तों, आप देख सकते हैं जो रोकल है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। आपने पुराने वाले रोकल बाहर निकाल लेना है, जो नए रोकल है उसको आपने कैसे इंस्टॉल करना है, उसका जो तरीका है वो कैसे हो सकता है, जो आसान तरीका है और जिसकी वजह से रोकल आपकी आवाज़ बार बार ना करें। तो ये तो आप देख सकते हैं जो पुराने वाले रोकल हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। ये रोकल ख़त्म किस वजह से होते हैं और किस पार्ट की वजह से ख़त्म होते हैं उसके बारे में आपको डिटेल देंगे। तो आप देख सकते हैं जो रोकल के अंदर रोकल पिन है वो बिल्कुल लूज़ हो चुकी है। रोकल पिन लूज़ होने की वजह क्या होती है और इसमें हम सिलेंडर के अंदर नए रोकल पिन फिट करेंगे और रोकल पिन फिट करते वक्त आपको ये भी बताएंगे कि इसमें क्या फ़ाल्ट होता है, किस फॉल्ट की वजह से जो रोकल है वो ख़त्म हो जाते हैं। तो जी दोस्तों, जो हमने रोकल इंस्टॉल करने हैं वो हमारे पास हैं डायमंड लिफान के। तो जी दोस्तों, डायमंड लिफान के हमने रोकल पिन इसके अंदर फिट करने हैं और रोकल, और आप देख सकते हैं जो नए वाले रोकल हैं वो मुकम्मल सेट है और सेट के भी अंदर क्या क्या चीज़ होती है उसके बारे में आपको डिटेल देंगे। तो जी दोस्तों, आप देख सकते हैं जो नए वाले रोकल हैं और जो पुराने वाले रोकल हैं उनकी सीट में कितना फ़र्क है। जो पुराने वाले रोकल की सीट है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। जो नए रोकल की सीट आप देख सकते हैं वो उसका जो निकल है, जो क्राउन है वो भी ठीक है, उसकी सीट बिल्कुल बेहतरीन है। देख सकते हैं जो पुराने वाले रोकल हैं वो भी बड़े हैं। और रोकल पिन सेट के अंदर क्या क्या चीज़ होती है और रोकल पिन सेट फिट करने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ सकती है जी दोस्तों। तो ये तो देख सकते हैं जो रोकल पिन सेट है उसके अंदर दो रोकल होते हैं, एक रोकल पिन होती है, एक रोकल पिन का छल्ला होता है और रोकल पिन की वाशर होती है। तो जी दोस्तों, हम नए रोकल जो इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे और फॉल्ट के बारे में बताएंगे, किस वजह से फॉल्ट पड़ता है, जो रोकल है वो आवाज़ क्यों करते हैं और किस फॉल्ट की वजह से करते हैं, और आपने रोकल कैसे फिट करने हैं उसके बारे में आपको डिटेल देंगे। तो जी दोस्तों, आप देख सकते हैं 2 अदद रोकल हैं, रोकल पिन है और उसका छल्ला और उसकी वाशर है। तो जी दोस्तों, नए रोकल आपने कैसे इंस्टॉल करने हैं, सबसे पहले अपने रोकल पिन के ऊपर जो उसका रिंग है वो तो आप देख सकते हैं जो रिंग है वो लग चुका है। रिंग लगने के बाद आपने एक अदद रोकल उठा लेना है। तो आपने रोकल लेके जी दोस्तों वो सिलेंडर के अंदर लगा लेना। सिलेंडर के अंदर लगाने के बाद जो सिलेंडर के अंदर रोकल पिन वाला सुराख होता है, आधे आपने पिन अंदर लगा देनी है और आधी पिन आपने बाहर इसलिए रखनी है कि जो दूसरे वाला रोकल है वो भी आसान तरीके से लग सके। तो ये दोस्तों, आप देख सकते हैं जो दोनों रोकल हैं वो पिन के ऊपर बिल्कुल सेटिंग से फिट हो चुके हैं। तो जी दोस्तों, आपने रोकल फिट करने के बाद आपने जो रोकल वाशल है उसको फिट करना है। तो जी दोस्तों, आप देख सकते हैं जो मेन फॉल्ट होता है रोकल जो मेन फॉल्ट है जी दोस्तों वो रोकल पिन वाशल के अंदर होता है। जिस टाइम पे रोकल पिन वाशल जो है ख़त्म हो जाए या टूट जाए अंदर, तो रोकल के अंदर जो है वो प्ले पैदा हो जाती है। प्ले पैदा होने की वजह से जो रोकल है वो केम गराई के अंदर लगना शुरू हो जाते हैं, इसकी वजह से रोकल आवाज़ करते हैं। तो जी दोस्तों, आपने देख सकते हैं जो पिन है वो अंदर लगा देनी है। पिन अंदर लगाने के बाद आप देख सकते हैं जो रोकल है बिल्कुल फिट हो चुके हैं। तो रोकल फिट करने तो आपने एक चीज़ चेक कर लेनी है, जो रोकल है उनके अंदर बिल्कुल भी प्ले नहीं होनी चाहिए। रोकल के अंदर प्ले होगी तो रोकल पिन जो है वो प्ले पैदा कर जाएगी, उसकी वजह से रोकल आवाज़ करेंगे और गाड़ी के इंजन का शोर जो है वो ज़्यादा हो जाएगा। तो जी दोस्तों, आप देख सकते हैं जो रोकल पिन है, जो रोकल है वो बिल्कुल फिक्स हो चुके हैं और रोकल जो है आप गाड़ी के अंदर फिट होने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो जी दोस्तों, मेरी वीडियो पसंद आई हो मेरी वीडियो को लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को क्लिक करिएगा, मेरे आने वाली नई वीडियो पहुंच सके। तो जी दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।